Hello students, today in this lecture we are going to study about reproduction in ectocarpus. So in this topic we will going to study about asexual reproduction and sexual reproduction found in ectocarpus. So there are two types of reproduction found in ectocarpus. First one is asexual reproduction, under which we will have to study about unilocular sporangia, and second one is plurilocular or neutral sporangia. Second one is sexual reproduction, in which we have to study about its gametangia and gametes and fertilization. Then we also have to learn about germination of zygospores and its alternation of generation. So let's begin with the asexual reproduction found in ectocarpus. This type of reproduction occur by biflagellate zoospores. So biflagellate zoospores are the sporophytic plant which produces two types of sporangia. First one is unilocular sporangia, in which the gametic number is X, and plurilocular or neutral zoosporangia, in which its gamete number is 2X. These both of the zoosporangia are may be present either on same or different plants. So it is very well known that unilocular zoosporangia form haploid zoospore, and plurilocular or neutral zoosporangia form diploid zoospores. First of all, we are going to learn about unilocular sporangia. In this, what happen? These type of sporangia develop single at tip of small branchlets, and terminal cells of branchlet enlarges in size and function as sporangial initial. Its first division of diploid nucleus is meiotic, which is followed by several mitotic divisions, which results of 32 to 64 haploid nuclei. Okay, तो unilocular sporangia में क्या होता है, single tip of small branchlet होता है, और जो उसका terminal cell होता है branchlet का, वो size में enlarge हो जाता है, and enlarge यानी कि बड़ा होने के बाद वो zoosporangial initial की तरह से work करता है. ये चीज मैं आपको diagram से समझाती हूँ. It is the diagram of unilocular sporangia formation. तो इसमें हम देखेंगे कि किस प्रकार से, किस तरह से unilocular sporangia जो है वो develop करता है. So in this thing, in this case, we just let's begin. सबसे पहले see the diagram. First diagram, which is successive stages in development of unilocular sporangia. तो इसमें clearly ये नजर आ रहा है that sporangia initial is developed from here. It is a diploid plant, means number of chromosome are 2X. In this means we can say number of spores, because हम लोग इसमें sporangium की बात कर रहे हैं. तो डिप्लॉयड प्लांट से सेंस निकालेंगे 2X नंबर ऑफ स्पोर्स. तो इसमें जो स्पोरेंजियल इनिशियल है, इसका डेवलपमेंट होता है, एंड देन
इसमें वॉल फॉर्मेशन नहीं होगा, स्पोरेंजियम यूनिलोक्यूलर फॉर्म में रहेगा एंड इट्स प्रोटोप्लास्ट डिवाइड्स इनटू मैनी सेगमेंट्स विच आर इक्वल टू द नंबर ऑफ न्यूक्लियाई, यानी इसमें जितने भी नंबर ऑफ न्यूक्लियाई का डिविजन होता है उसके अकॉर्डिंग नंबर ऑफ सेगमेंट्स का फॉर्मेशन होता है. नाउ ईच सेगमेंट मेटामॉर्फोसिस एंड एक्स पाइरिफॉर्म, मीन्स जितने भी सेगमेंट्स हैं उनमें मेटामॉर्फोसिस होगा एंड देन उनमें यूनि न्यूक्लिएट जूस्पोर बनेगा जिसको हम हैप्लोइड पाइरिफॉर्म के नाम से भी जानते हैं एंड वी कैन ऑल्सो से दैट नियो जूस्पोर्स. ओके, नाउ जूस्पोर्स में क्या क्या चीजें होती हैं? तो जूस्पोर्स हैविंग अ क्रोमेटोफोर एंड अ आई स्पॉट. तो दिस वन इज क्रोमेटोफोर एंड दिस वन इज इट्स आई स्पॉट. अब इस डायग्राम में हम शुरू से देखें तो क्या हम लोग को दिख रहा है? सबसे पहले फर्स्ट ऑफ ऑल स्पोरेंजियल इनिशियल इज डेवलप, देन स्टॉक सेल इज हियर, मीन्स द फर्स्ट सेल इज नॉन एज स्टॉक सेल इज विच इज अटैच टू द इट्स बेस पार्ट. सो दिस वन इज स्टॉक सेल एंड देन इन द डायग्राम सी डायग्राम इसमें क्या होगा कि जो न्यूक्लियाई है छोटे छोटे आप देख सकते हैं न्यूक्लियाई, वो एक्स नंबर ऑफ न्यूक्लियाई है यानी हैप्लोइड न्यूक्लियाई है और ये किस में डेवलप हो रहे हैं? यूनिलोक्यूलर स्पोरेंजियम में. इसके अंदर और क्या क्या चीजें हैं? एक तो न्यूक्लियाई है हैप्लोइड नंबर और दूसरा है क्रोमेटोफोर्स और क्रोमेटोफोर्स आर रिस्पॉन्सिबल टू प्रोवाइड कलर टू द प्लांट. ओके, देन डी डायग्राम में हम देखेंगे जूस्पोर्स, एक्स नंबर ऑफ जूस्पोर्स बन गए. नेक्स्ट डायग्राम में जो हमने ये जो जूस्पोर था इसका एक जूस्पोर का हमने स्टडी किया हियर एंड वी विल फाइंड दैट इट हैविंग अ क्रोमेटोफोर एंड आई स्पॉट. सो हियर वी कैन राइट इट लाइक इट्स अ क्रोमेटोफोर. It is chromatophore and this one is what its eye spot. Now two equal flagella are laterally inserted and two equal flagella means its anterior part and posterior part. तो जो एंटीरियर पार्ट है दैट इज लॉन्गर एंड पेंटोनिमेटिक एंड जो पोस्टीरियर पार्ट है दैट इज शॉर्टर एंड एक्रोनिमेटिक. तो जो एंटीरियर पार्ट है मीन्स एंटीरियर यानी कि जो स्टार्टिंग पार्ट होता है जहां से कि डेवलपमेंट स्टार्ट होता है, पोस्टीरियर इज जहां डेवलपमेंट आगे की तरफ मूव करता है. तो ये तो हो गया दो अनइक्वल फ्लैजेला इनकी बात. इसके बाद जूस्पोर्स आर डिस्चार्ज बिटवीन 6 to 12 hours यानी कि 6 से 12 घंटे के बीच में जूस्पोर्स जो हैं वो डिस्चार्ज हो जाते हैं. और वो किस तरह डिस्चार्ज होते हैं? स्पोरेंजियम में से ऊज आउट होके, यानी कि ऊज मीन्स आप लोगों ने देखा होगा कि जब हम किसी लीफ को या फ्लावर को कट करते हैं तो कट करने पर छोटी सी व्हाइट कलर की बूंद हमें नजर आती है. जैसे हम एग्जांपल लें आंकड़े का जो पेड़ होता है उसमें जब हम उसके फ्लावर को कट करते हैं या लीफ को कट करते हैं तो उसमें से एक इस तरह का व्हाइट कलर का सब्सटेंस निकलता है, मतलब ऊज आउट होता है. तो उस तरह से ऊज आउट होकर स्पोरेंजियम में से जूस्पोर का डिस्चार्ज होता है. अब वो किस तरह से होता है? एक स्मॉल टर्मिनल परफोरेशन के थ्रू. परफोरेशन मीन्स एक छोटा सा एक कोई होल होता है जिसमें से, जैसे कि मैंने बोला कि जो व्हाइट मिल्क डिस्चार्ज होता है आंकड़े के
पौधे में उसी तरह से स्मॉल पोर लाइक स्ट्रक्चर में से दे विल ऊजस आउट इनटू अ जिलेटिनस मैट्रिक्स। ये हम डायग्राम से समझ सकते हैं। इट इज स्पोरेंजियम एंड देयर आर सम स्फेरिकल मास ऑफ ज़ूस्पोर्स एंड दे बिकम फ्री एंड स्विम ऑफ इंडिविजुअली। यहाँ से ये फ्री हो गए। इनकी जो फ्री होने के बाद जो मोर्टिलिटी रेट होती है वो 30 मिनट्स तक होती है। दे रिमेन मोटाइल अप टू 30 मिनट्स एंड देन व्हाट हैपन, दे विथड्रॉ देयर एंड अटैच टू एनी सबस्ट्रेटम। सबस्ट्रेटम पे जाके दे विल अटैच फ्रॉम इट्स एंटीरियर पार्ट। They are zoospores, and then after 2 to 3 hours, they will produce and develop into a haploid filament. So, haploid filaments ban gaye zoospores ke, and after liberation, new sporangium initiates. Sometimes also will form within same sporangial wall. So, ye jo hai. This is the whole procedure of unilocular sporangium. तो unilocular sporangium के development का पूरा procedure हम लोग देख चुके हैं। In our next lecture, we will study about plurilocular or neutral sporangium. That is diploid type. And today हमने क्या देखा? Haploid type of sporangium. So till then, enjoy learning and happy learning.